अगर आप भी चाहते हैं अपने लंग्स को मजबूत बनाना, तो उसके लिए आप एक काम ज़रूर करें। इस प्रकार की एक्यूप्रेशर रिंग आती है, इसे आपको अपने हाथों की पहली उंगली इंडेक्स फिंगर में टॉप से लेकर बॉटम तक अप डाउन करना है। इसे इस प्रकार पहनकर ऊपर से नीचे आपको प्रेशर देते हुए घुमाना है। सुबह शाम 5-5 मिनट आप जब ये करेंगे तो आपके लंग्स हेल्दी होते जाएंगे, मजबूत बनते जाएंगे। इस प्रकार से आप अप डाउन कर सकते हैं। ये आपको ऑनलाइन भी मिल सकती है और मार्केट से भी आप ले सकते हैं एक्यूप्रेशर रिंग।